हेलो एवरीवन, वेलकम टू कर्ली मोनिल। और आज कर्ली मोनिल आप लोगों के लिए लेकर आई है सेफ्रॉन फ्लेवर का डबल स्टोरी केक। साथ ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि इसका डेकोरेशन कैसे करना है। ये जो मैंने यहाँ डेकोरेशन कर रखा है वो मैंने कैसे किया, क्या यूज किया। आप इस डेकोरेशन को बहुत इजी तरीके से बना सकते हैं और भी आपकी चॉइस की डिजाइन्स आप इसमें लगा सकते हैं। सो लेट्स गो, सेफ्रॉन केक बनाते हैं और साथ ही इसकी डेकोरेशन भी करते हैं बहुत इजी और न्यू डिजाइन्स के साथ। तो सबसे पहले हम बनाएंगे केक एंड केक बनाने के लिए हम यूज करेंगे ऑल पर्पस फ्लावर और यहाँ मैंने 2 कप ऑल पर्पस फ्लावर यूज किया है। नेक्स्ट हम यूज करेंगे शुगर एंड नॉर्मल शुगर को डिसॉल्व होने में टाइम लगता है, सो हमने ग्राइंडर में शुगर पाउडर बनाया है और हम उसे ही यूज करेंगे। सो 1 कप शुगर पाउडर एंड 2 कप ऑल पर्पस फ्लावर हमने यूज किया है। साथ ही हमने 3/4 टीस्पून बेकिंग सोडा एंड 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर यूज किया है। एंड इन सभी इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से सीव कर लेंगे ताकि इसके अंदर एक भी लम्स ना रहे और हमारा बैटर एकदम स्मूथ बने। सेफ्रॉन फ्लेवर ऐड करने के लिए हमें सेफ्रॉन को ग्राइंड करना पड़ेगा, बट हम इसे मिल्क के साथ मिक्स करके ग्राइंड करेंगे। उससे ये इजी और इसका फ्लेवर और ज़्यादा एनहांस हो जाएगा। सो हम 1 टीस्पून नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ मिल्क यूज़ करेंगे और उसे इस तरह ग्राइंड करेंगे। सो सेफ्रॉन को इस तरह मिक्स करना और यूज़ करना ये आपके केक को पूरा इक्वल फ्लेवर देने के लिए बेस्ट है, तो आप इसी तरह के मेथड को यूज़ करना। केक जो है अगर सॉफ्ट नहीं होगा तो मज़ा नहीं आएगा और उसके लिए हमें बहुत सारा बटर यूज़ करना है। आप चाहें तो आप घी भी यूज़ कर सकते हैं जो ईजीली सबके घर में अवेलेबल है। एंड जो हमारा फ्लेवर है वो भी हम इसके अंदर मिक्स कर देते हैं। यह एक एगलेस केक है, सो हम बैटर बनाने के लिए यहाँ मिल्क यूज़ करेंगे और ये जो मिल्क है ये रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ मिल्क है। केक के बैटर को स्मूथ बनाने के लिए हम मिल्क को धीरे धीरे ऐड करते जा रहे हैं और मिक्स करते जा रहे हैं, एक साथ ऐड नहीं कर रहे हैं। 2 कप ऑल पर्पस फ्लावर एंड 1 कप शुगर पाउडर यूज किया है। साथ ही हमने 1 कप मिल्क यूज किया है। केक बनाने में सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है बैटर की थिकनेस। आपको इस तरह से रिबन्स बनाते हुए चेक करना है कि आपके बैटर की थिकनेस कैसी है। ये जो थिकनेस है ये परफेक्ट है, इस तरह के रिबन्स बनने चाहिए। सो केक को नॉर्मली प्रेशर कुकर या ओवन में बनाने के लिए इस तरह के हम बर्तन यूज करेंगे और इन्हें अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और डिजाइन एंड शेप हम हमारी चॉइस के हिसाब से ले सकते हैं। सो मोल्ड में शिफ्ट करने के पहले हम 1 इंग्रेडिएंट ऐड करेंगे और वो है लेमन। सो हम 1 टीस्पून लेमन जूस यूज करेंगे। इससे बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर और लेमन के बीच में एक बढ़िया सी रिएक्शन होगी और उससे हमारा केक फ्लफी बनेगा। एंड इसे जल्दी से मिक्स करके हमें मोल्ड में शिफ्ट करना है। और ये जो हम केक बना रहे थे इतनी देर से, उसके लिए हमने पहले ही प्री हीट किया है हमारे प्रेशर कुकर को। मोल्ड में शिफ्ट करने के बाद हमें एक स्टेप और करनी है, वो है हमें इस तरह इसे टैप करना है। इससे इसके सारे बबल्स निकल जाएंगे और जो हमारा स्पॉन्ज है वो बहुत ही बढ़िया बनेगा। आपको पैन को पहले ही प्री हीट करना है। आप चाहें तो सॉल्ट या सैंड यूज कर सकते हैं। तो लो फ्लेम पे अप्रॉक्स 10 मिनट हमें इन्हें पहले ही प्री हीट करके रखना है। ये ऑलरेडी गर्म है और इसके अंदर आपको आपके मोल्ड शिफ्ट करने हैं। एंड नेक्स्ट हमें इसे लो फ्लेम पर सेट करना है फॉर द 20 मिनट्स। ये केक धीरे धीरे राइज हो रहा है। अब हम देखते हैं हमारा केक बेक हुआ या नहीं हुआ। उसके लिए हम टूथपिक की हेल्प लेंगे। अगर टूथपिक पर स्टिक इस तरह आ रहा है दैट मीन्स ये बेक नहीं हुआ है। सो थोड़ा और बेक करने के बाद हम चेक करेंगे। इस तरह अगर ये टूथपिक पर स्टिक नहीं होता है दैट मीन्स ये परफेक्टली रेडी है। एंड सेकेंड वे चेक करने का, जो इसकी बॉर्डर्स हैं केक की वो मोल्ड छोड़ चुकी है, दैट मीन्स ये रेडी है। अब हम हमारा नेक्स्ट केक भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए टूथपिक पर ये बिल्कुल भी स्टिक नहीं हुआ है। साथ ही इसकी जो बॉर्डर्स हैं वो भी पूरी क्लीन हो चुकी है। आपको एक थ्रेड की हेल्प से इस तरह इसे स्लाइस करना है, वो मैंने आप लोगों के साथ पहले शेयर किया है। जो मैंने आपको एगलेस चॉकलेट केक बनाया था उसमें मैंने आप लोगों को डिटेल में शेयर किया है कि इसे किस तरह कट करना है ताकि आपका केक जो है वो डैमेज ना हो।
केक को डेकोरेट करने के लिए राउंड टेबल यूज की जाती है, बट वो हमारे पास अवेलेबल नहीं है, बट हम हमारी क्रिएटिविटी से उसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमें एक कटोरी लेनी है और उसके ऊपर इस तरह किसी भी प्लेट को उल्टा रखना है सेंटर पर, और वो इस तरह रोटेट होने लगेगी और हमारी राउंड टेबल रेडी है। इस सेफ्रॉन केक के पहले मैंने आप लोगों के साथ डबल लेयर चॉकलेट केक भी शेयर किया है और वहाँ मैंने आपको चॉकलेट गनाश बनाना सिखाया है। वैसे ही हमने यहाँ भी चॉकलेट गनाश बनाया है, बस यहाँ वाइट चॉकलेट यूज़ की है और उसे बटर के साथ मिक्स किया है। आप चाहें तो इस प्रोसेस को स्किप भी कर सकते हैं। स्टार्टिंग में जो आप लोगों ने केक डेकोरेशन देखा है, ऑफ कोर्स वो शुगर कैंडीज हैं डिफरेंट शेप एंड साइज की। सो आज मैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगी कि आपको इतने डिफरेंट वे में शुगर कैंडीज कैसे बनानी है, डिफरेंट साइज की कैसे बनानी है। सो लेट्स स्टार्ट। तो आप लोगों को इस तरह तड़का लगाने वाला पैन लेना है क्योंकि वो स्मॉल है और बहुत ज़्यादा ईजी है हैंडल करने के लिए। 4 to 5 टीस्पून आपको शुगर लेनी है और उसे इस तरह लो फ्लेम पर मेल्ट करना है। एंड जो शुगर है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो गई है। ध्यान रहे इसे रेगुलरली स्टिर करते रहें वरना ये स्टिक हो सकती है। जो शुगर है वो परफेक्टली मेल्ट हो चुकी है और नेक्स्ट स्टेप जो है वो हम शुगर कैंडीज बनाएंगे। एल्यूमिनियम फॉइल हम यूज करेंगे और अब हम हमारी चॉइस के अकॉर्डिंग शुगर कैंडीज बनाएंगे। इस तरह शुगर सिरप से आप आपकी चॉइस की डिजाइन्स बना सकते हैं, जैसे कि मैं नेट बना रही हूँ, बट आपको इसके साथ बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है क्योंकि ये जो लिक्विड फॉर्म होता है ये बहुत ज़्यादा हॉट होता है, आप बर्न हो सकते हैं। सो इसे डायरेक्ट टच मत करना, किसी स्पून या किसी स्टिक की हेल्प से इसे यूज़ करना। नेक्स्ट डिज़ाइन जो है वो आप इस तरह एक स्टिक के ऊपर इस तरह इसे लगा सकते हैं और बहुत ब्यूटीफुल आप नेस्ट की तरह इसे बना सकते हैं। एंड आपको इस तरह मैजिक देखने को भी मिल सकता है। शुगर सिरप इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि आप स्टिक को उस पर हैंग कर सकते हैं। एंड इसी तरह बहुत सारी डिज़ाइंस बना सकते हैं। आप कैंडीज़ के साथ इसे अटैच कर सकते हैं, स्टिक में अटैच कर सकते हैं, आप किसी के नाम का डिज़ाइन बना सकते हैं, हैप्पी बर्थडे लिख सकते हैं, बहुत कुछ आप इसके साथ ट्राई कर सकते हैं। सो अब आपका टाइम है शुगर कैंडीज़ में आपकी क्रिएटिविटी दिखाने के लिए। बट अगर आपको फिर भी स्पेशल वीडियो चाहिए शुगर कैंडीज़ के लिए, सो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपको सेफ्रॉन फ्लेवर का केक और शुगर कैंडीज का आइडिया कैसा लगा, आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड साथ ही बेल आइकन का बटन भी जरूर दबाइए, उससे आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। आप इस तरह का केक बनाइए और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। फाइनली बाय बाय, बी क्रिएटिव, थैंक्स फॉर वॉचिंग।